ट्रॉफी है, ट्रॉफी काफ़ी मस्त रखा गया है। राम राम सभी भाइयों को, मेरे इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। अभी मैं बाल कटाने के लिए निकल पड़ा हूँ, देख सकते हैं। भी चलते हैं, पहले बाल कटा लेते हैं। ठाकुर दुकान तो पहुँच गए हैं, यहीं पे ठाकुर दुकान है। बहुत दिन से बाल कटाने का सोच रहे थे, टाइम ही नहीं मिल पा रहा था। आज हमको टाइम मिला है, संडे है, और बाल कटाते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। बाल कितना कटा हुआ है, हल्का सा कटा हुआ है। बाल कटाने के लिए बैठ गया है, देखिए हल्का हल्का बाल कटा गया है। कटवा के तो मज़ा ही आ गया, देखिए क्या मस्त लग रहा है बाल कटा के। अभी पूरा फ्रेश लग रहा है, पहले जंगली जैसा लग रहा था। अभी घर के लिए निकल गए हैं, यहाँ से नहा धोआ के निकल गए हैं। अभी हम देखिए गाड़ी पंचर हो गया है, गाड़ी बनाने के लिए निकल गए हैं। अभी देख सकते हैं बस स्टैंड जा रहे हैं, धीरे धीरे ही जा रहे हैं। गाड़ी पंचर है, पीछे चक्का अभी बनाते हैं। पहले पंचर पे कितना बड़ा पार्टी गुस्सा है। दोस्त को लेके निकल पड़े हैं अभी परवात्रा मैदान। अरे यहाँ पे देखिए कुछ हो रहा है, आगे पे शायद फुटबॉल या वॉलीबॉल हो रहा है, चल के देखते हैं। ये लंगड़ा गाड़ी चला कर लाया है, हमको बैठा कर लाया है और इस प्रकार इस मैच का मध्यांतर हंसते रहता है लंगड़ा हमेशा। मध्यांतर फुटबॉल क्लब झारखंड देख सकते हैं यहाँ पे डोगेश भाई को कोई बोल सकता है क्या? लाइन से बाहर बैठ के मस्त मैच का आनंद ले रहा है। और यहाँ पे मैच चालू होने वाला है, तुरंत मैदान में प्रवेश करेंगे, रेडी हो गया है, क्योंकि इसके बाद भी 2 मैच और होना है। देखते हैं, देखने के लिए काफ़ी भीड़ लग गया है। मैच भी चालू हो गया है, मैच जोरों शोरों से खेला जा रहा है। इधर भी बहुत सारा भीड़ है। गोल का बल्ले कहाँ फेंकता है? खेलने तो आ नहीं रहा है, तब वो खेलने चल गया ये लोग, एंजॉय कर रहा है। देखिए यहाँ पे फुटबॉल टूर्नामेंट हो रहा है और खस्सी का प्राइज रखा गया है। बोलना तो उसको फोन करो ना। हम लोग यहाँ पे धुसका खाने आ गए हैं। यहाँ पे आ गया है, दीजिए तो भैया हम लोग को। धुसका नहीं है भाई, समोसा है। खा लेंगे, तो समोसा है। ए समोसा है, धुसका नहीं है। हाँ क्या दिक्कत है इसमें? खाएगा धुसका, धुसका खाएगा, धुसका धुसका चल नहीं सकता है। देखिए यहाँ पे ट्रॉफी व्रॉफी रखा गया है। उतना भीड़ नहीं लगल है। अरे कुछ भाई बोले चाहे मोरथी के चैनल के नहीं बोले चाहे। पता है जहाँ मोबाइल लेके जाना। हाँ कुछ बोलना चाहते हैं आप लोग? हम बता रहे वहाँ जाना। हाँ हमारा ये थी सब यहाँ वहाँ पूछना क्या पता है। हाँ कि काफी सुंदर शॉट लेकर भी निशाने से चूके, काफी करीबी मामला था।
शानदार शॉट, लेकिन बाल बाल बचे। तो वैसे ही पूछना कि फर्स्ट प्राइज में अच्छा शॉट, क्या है, ये है वो है, कैसा पूछा जाता है? जाओ पूछना जाओ। देखिए यहाँ पे टूर्नामेंट मस्त चल रहा है। 35 दो कितना देगा? कितना देगा? 220 नहीं देंगे हम। गरीब है। यहाँ पे क्या भाई? कीपर है। अरे भाई चल ना भाई, वहाँ दोस्तों से बेचारा खेल। कहाँ पे? और जो हाँ चलो ना देख क्या आते रुको ना पहले। वो तो नहीं खाएगा, तीन सामान उसका घाव लगा। खा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। क्या खाएगा रे? क्या मस्त खेल रहा है फुटबॉल। फिर बाहर लेकिन गोल पोस्ट के बाहर। पता है भाई तेरा काम है, आइसक्रीम लेके आओ बेचो। कहाँ से लाएंगे भाई?